पहली बार जौनपुर जाने वाला हूँ, जा रहा हूँ अपने दोस्त के साथ गाँव जौनपुर में। बहुत बड़ा मजा आता है। 2000 रुपये हमारा प्रकृति की सुंदरता सौंदर्य पहली प्रकार देखने को मिलेगा। यहाँ से सुरकंडा देवी 17 किलोमीटर और मसूरी 50 किलोमीटर है। लगभग 17 किलोमीटर। ये देखिए शानदार पर्यटन जगह जगह गाँव दिखाता है हमारी पहाड़ की संस्कृति को। और पूरे सफर में पूरी आनंदमयी सूर्य की किरणों के साथ शीतल मन सुगंधित यहाँ और बड़े बड़े देख सकते हैं बीच बीच में टूरिस्ट प्लेसेस बने हैं। यहाँ पे माँ सुकंडा के दर्शन के लिए लोग आते हैं। तो इन जगहों पर मैगी पॉइंट, चाय पॉइंट, कॉफी, काफ़ी सारी चीज़ें हैं। लोगों को रोजगार और साथ ही टूरिस्ट के लिए एक नया शानदार यहाँ से लेके जाते हैं।
किया गया मानो कोई फिल्मी दृश्य आंसू होने वाला हो, इस तरह से चल रहा जगहों में घूमने की आशाएं होंगी, उम्मीदें होंगी। आप भी भविष्य में जब आपका मन करे, आपको ऐसा समय हो, जरूर इस तरफ आए और इस प्राकृतिक सुंदरता का आप भी आनंद लें। आजकल इनमें फूल नहीं है, क्योंकि ये अप्रैल मार्च के टाइम वातावरण आपको यहाँ देखने को मिलेगा। तो वहाँ ये जगह है जो आता है 2 किलोमीटर है। Let it bang, bang. ये देखिए, हाँ बिल्कुल, ये देखो रोपवे देखिए, ट्रॉली लगी हुई है बिल्कुल। ये जगह है अंदाजा लगा सकते हैं। तो आपने देखा मास्टर, अब थोड़ी देर में धुलूंगी आपको हसीन वादियों के बीच एक गाना गुनगुना जिंदगी देव तुम्हें लग सब के प्यारे
बिल्कुल सर्द, बिल्कुल ठंडी ठंडी हवाएं चल रही हैं, मानसून आ रहा है, फिर भी अपने प्रकाश को तक के लिए रोकते हुए और आज मौसम बादलों के बीच में चले हैं। तो हम बिल्कुल डोल्टी के नज़दीक पहुँचने वाले हैं। तो काफ़ी भाई बहन हमें ये देख सकते हैं, पहाड़ यहाँ से चोटियाँ दिखाई दे रही हैं। बिल्कुल हमारे ड्राइवर साहब को मास्क पहने हुए हैं हाथों में, लेकिन हमारे हाथों में मास्क नहीं है। इस ठंड से फिलहाल हम तो सर आप थोड़ा सा 2 पंक्तियाँ let it bang, bang. ये देखिए पूरा एरिया लगभग 10 साल पहले हम इस इको पार्क में गए थे। उसके बाद जो है पर्याप्त सुविधाएं हैं यहाँ पे, नए नए होटल हैं, जो कुछ आप देख सकते हैं। केवल हम जो है साफ सफाई रोड पर चल रहे हैं, इस तरह से इस तरह की रोड भी काफी अगली
परीक्षा लेने के लिए है कि आप पहाड़ों में किस तरह से अपने आप को सर्वाइव कर पाते हैं, किस तरह से आपकी प्रेजेंस ऑफ माइंड और माइंड बॉडी एक साथ रहता है, क्योंकि बिल्कुल एक सेकंड यहाँ पे बिल्कुल मिट्टी से सनी रोड है और बहुत ही मजा आ रहा है चलाते हुए। बिल्कुल फर्स्ट टाइम हमारे ड्राइवर साहब क्रूज करा रहे हैं, ये उनके साथ एक अनुभवी कंडक्टर के साथ में तो लगभग ये क्रिटिकल जोन हमारा होने वाला है। शानदार सामने वादी है, गाड़ी की स्पीड भी कुछ 15 से 20 के बीच है। ये देखिए इसलिए सावधानी करके इजाजत के आराम से सांसें भी अटक जाती है कभी कभी। इसीलिए 10,000 से हमने एक तरफ भेजा, इसलिए हमने आपको साथ ही चुना है। और ये देखिए सुंदरतम वादियाँ बीच बसे गाँव अपने आप में एक अगर इन पहाड़ों में सुख सुविधा और रोजगार, चिकित्सा, शिक्षा जैसी सुविधाएं पहुंचे तो जरूर लोग बचना चाहेंगे और जीवन का अनुभव लेना चाहेंगे। समा चुकी है आपको सुबह कॉलेज, क्योंकि यहाँ से 4-5 किलोमीटर आगे तो बिल्कुल पहुँचने वाले हम सुबह कॉलेज। यहाँ की मस्त सड़क हमारे आ रही है, बेली जो कि पनीर के लिए फेमस है, इस पहाड़ी के पीछे आप देख सकते हैं जौनपुर रेंज में मुख्य रूप से ये एक रास्ता है। पहले केवल रास्ता था, लेकिन अब चंबा से मुख्य रूप से रास्ता दिया गया है, टनल बनी है, नेशनल हाईवे ऑल वेदर रोड के रूप में वहाँ से विकल्प मिला है। तो इस रास्ते को भी जो है मॉडिफाई किया जा रहा है ताकि सुविधा
ये है आपका रोटी की बेली, जो कि फेमस है अपने डेयरी प्रोडक्ट पनीर के लिए। यहाँ से गुजरने वाला हर सरकारी कर्मचारी पनीर और से खरीदता है। दुकान को भी दिखाएंगे जहाँ पे जो है पनीर मुख्य रूप से विक्रय किया जाता है। और बिल्कुल लास्ट में हम जौनपुर की संस्कृति के बीच और शानदार ठंडी हवाएं यहाँ से यमुनोत्री 170 किलोमीटर 16 किलोमीटर ऑलमोस्ट बैंड 8 किलोमीटर जहाँ से जो भगवान रास्ता जाता है। खेती बाड़ी, पॉली हाउस और यहाँ पे जो है कई प्रकार की ऑर्गेनिक सब्जियाँ काफी रेस्टोरेंट तैयार किया जा रहा है। ताज़ा पनीर, ताज़े पनीर के लिए let it bang bang। बाई का आवाज जंगल। तो सेमवाल जी क्या कहना चाहेंगे आप इस सफर के बारे में? ये ग्राम पंचायत रौतरी वैली पनीर डेयरी यहाँ से ये देखिए बच्चे जो है अब ये देखिए राजकीय इंटरमीडिएट कॉलेज ऑफ डेंजर जोन और विश्वनाथ सेवा। आदर्श विद्यालय रूप में जाना जाता है रौतरी वैली को। राजकीय प्राथमिक विद्यालय से लेकर सभी विद्यालय यहाँ पे और मनोहर जगह पर ओपन जिम की आपको यहाँ देखने को मिल रही है। और यहाँ पर खुली का स्वागतम, नमस्ते नमस्ते, गुड। ये देखिए आप बच्चों की मुस्कान और उनका एक, ये देखिए हमारे सेमवाल जी कह रहे हैं कि बच्चों में ये जो गुण धर्म है ये यहाँ की हवा में नैसर्गिक है और उनके पारिवारिक मूल्यों को दिखाते हैं। इस तरह से जो है वो बड़ों का सम्मान करते हैं। तो आगे मिलते हैं ऑलमोस्ट बैंड में। जौनपुर का साइड में मवेशियों को चारे के रूप में दिया जाता है।
हुआ जा रहा है सामने से। ये आपको कैंपटी फॉल को लिंक करेगा ये सामने वाला, और ये बीच में है अगलाड़ नदी। इस रास्ते में चल रहे हैं, सामने आपको मसूरी दिखाई दे रहा है। जौनपुर क्षेत्र के बिल्कुल घर से हमने अभी क्रॉस किया है। ये पूरा नज़ारा सामने आप देख रहे हैं, ये मसूरी जहाँ और पूरा दृश्य देख रहे हैं सामने हमारी स्क्रीन पर जो आपको दिखाई दे रहा है। आखिरी में जो बॉर्डर बनाते हुए पर्वत है, ये सभी मसूरी के हैं। और बीच में आपको नीचे देख रहे होगी अगलाड़ नदी है, जिसको जो है प्रसिद्ध राजमौन और जून के महीने में लगता है। और इस तरह से ये पूरा जो नज़ारा है, जो मसूरी और फेमस रेस्टोरेंट LBS अकेडमी के सामने ही है। ये वाली सबसे लास्ट कोने में देखिए, तो फिर मिलेंगे आगे किसी दूसरे व्यू में। ये है गेट टाउन, मेरा मामा कोट, बिल्कुल, जो कि जौनपुर की संस्कृति के लिए पूरे जौनपुर में फेमस है। यहाँ की रीति रिवाज और खान दुबड़ी का फेमस त्यौहार रासोतांदी की झलक यहाँ से पूरे जौनपुर क्षेत्र में फैलती है। उसके लिए प्रसिद्ध और काफी हमारा जौनपुर का गैर गाँव, जो जौनपुर की संस्कृति को संरक्षण प्रदान करने में महत्वपूर्ण स्थान रखता है। आप देख सकते हैं। और सामने यहाँ पे ये है मेरा गांव छौती। आप देख सकते हैं स्पीड में सावधान रहने की आपने सुना है। और ठीक सामने है मसूरी। Let it